बच्चों, नमस्ते। मैं हूँ नेहा, आपकी दोस्त, और आपके लिए लाई हूँ एक खास कार्यक्रम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो मिलकर शुरू करते हैं शो जिसका नाम है चुन्नू मुन्नी की भाषा बोली। चलो एक बार फिर से मेरे साथ बोलो, चुन्नू मुन्नी की भाषा बोली। बिल्कुल सही। ओके। अब सब बैठ जाओ। तो चलो शुरू करते हैं शो जिसका नाम है, चलो एक साथ बोलो, चुन्नू मुन्नी की भाषा बोली। बिल्कुल सही। अच्छा, कहानी सुनना किसको पसंद नहीं? मुझे तो बहुत मजा आता है। क्यों ना कहानी के बारे में खेल खेलें? कैसे? आइए जानते हैं। खेल यूं है कि अब मैं आपको कहानी की किताब का पहला पेज और नाम बताऊंगी। आपको बताना है कि क्या होगा कहानी में। समझ आया? चलो सब तैयार हैं? ये रहा हमारी आज की कहानी का चित्र। क्या दिख रहा है? एक भैंस। आपने देखी है भैंस? अरे देखो तो, ये भैंस के सींग पर क्या है? छाता? क्या सचमुच? पर अभी भी मुझे ये समझ में ही नहीं आया कि भैंस के सींग पर इस छाते जैसी चीज का क्या काम? कहीं बारिश तो हो नहीं रही है। क्या गर्मी की वजह से ऐसा है? पड़ गए ना चक्कर में। चलो अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं। कहानी का नाम है, क्या है? भब्बो भैंस। यानी कि ये कहानी भब्बो नाम की एक भैंस के ऊपर है जो किसी वजह से अपने सींग पर छाता लेके बैठी है। तो आइए देखते हैं कि भब्बो भैंस सींग पर छाता लेके क्यों बैठी है। इस कहानी को लिखा है त्रिपुरारी शर्मा ने और इतने सुंदर सुंदर चित्र बनाए हैं अतनु राय ने। चलो क्यों ना कहानी को पढ़े फटाफट। बरसात में भब्बो भैंस के सींग भीग गए। फिर जब हवा चली तो गीले सींगों पर धूल मिट्टी जम गई। भब्बो ने उन्हें पोंछा नहीं। कुछ दिनों बाद हुआ ये कि एक उड़ती हुई चिड़िया की चोंच से गिरकर किसी पेड़ का बीज सींग पर गिर पड़ा। भब्बो को पता ही नहीं चला। धीरे धीरे बीज से अंकुर फूटा। देखते ही देखते पौधा बड़ा होने लगा। उस पर पत्ते उगाए। अरे वाह, सच में भब्बो के सींग पर पौधा उग गया। क्या बात है बच्चों, ये तो कमाल ही हो गया। टहनियां फैलने लगी। ओ, तो इस पौधे का पेड़ बन गया जो मुझे शुरू में छाता लग रहा था, पर आप लोगों ने भी तो पहले इसे छाता ही समझा था। क्यों? सही कह रही हूं ना मैं? चलो आगे देखते हैं भब्बो भैंस और पेड़ के साथ क्या हुआ। सभी भब्बो का हाल देखकर चिंतित होते, मगर भब्बो कतई परेशान न थी। वो कहीं भी बैठी रहती। तेज धूप होने पर बाकी भैंसें छाया के लिए इधर उधर भागती, मगर भब्बो के लिए अब उतना हिलना भी जरूरी ना था। वह हंसकर कहती, मेरे पास तो अपनी छतरी है। अरे वाह, यहाँ पेड़ कितना बड़ा हो गया और भब्बो के क्या ठाठ हो गए। एक ही जगह बैठकर उसे पूरी छाया मिल रही है। कहानी दिलचस्प होती जा रही है। अरे रे रे रे, कहीं जाना नहीं। अगर जरा सा भी हिले ना तो इतनी अच्छी कहानी का मजा अधूरा रह जाएगा। तो चलो आगे देखते हैं कि भब्बो और उसके पेड़ का और क्या हुआ। अब एक चिड़िया ने उस पेड़ पर एक घोंसला भी बना लिया। उसने भब्बो से कहा, देखो, हिलना डुलना नहीं, इसमें मेरे अंडे रखे हैं। चिड़िया ने ऐसा क्यों कहा कि
कि हिलना डुलना नहीं? ओ, अगर भब्बो हिलेगी तो वो घोंसला भी तो हिलेगा, और अगर घोंसला हिला तो अंडे गिरकर टूट जाएंगे। देखो चिड़िया को अपने अंडों की कितनी चिंता है ना? लेकिन सोचने वाली बात यह भी है, क्या अब भब्बो बिल्कुल भी हिलडुल नहीं सकती? फिर वो खाना खाने कैसे जाएगी? चलो आगे देखते हैं। भब्बो ने थोड़े नखरे दिखाते हुए कहा, पर मुझे तो खाना चाहिए ना। चिड़िया ने कुछ सोचा, उसे भब्बो की बात सही लगी। उसने बाकी चिड़ियों से कहा, हम भब्बो को वही खाना पहुंचा दिया करेंगे। ये देखो कितनी सारी चिड़ियां आ गई। इसे देखकर लगता है सभी चिड़ियों में काफी एकता है। पर हमारी भब्बो के क्या हाल हैं, आइए देखते हैं। बस अब भब्बो को और क्या चाहिए था? मजे से बैठकर खाती और सींग पर लगी छतरी की छाया में आराम करती। उसका वह रूप देखते ही बनता था। सींग पर पेड़, पेड़ पर पत्ते, और पत्तों के बीच फूल, और फूलों के बीच एक घोंसला, और घोंसले में 2 अंडे। कोई कहता, भब्बो तुम बहुत आलसी हो, तो वो कहती, इतना तो कर रही हूँ, ऐसा काम क्या कोई और कर सकता है? लेकिन सच तो ये था कि उसकी इस बात का किसी के पास जवाब ही नहीं था। सबको पता था अंडों में से निकलेंगे बच्चे, बच्चों के आएंगे पंख, और पंख फैलाकर उड़ जाएंगे वो एक दिन। पर भब्बो टस से मस न होगी, यूं ही बैठी रहेगी। वाह, कहानी तो बहुत बढ़िया थी, पर मेरे मन में 2 सवाल हैं, जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक से पहले हमने सुनी थी एक कहानी, और मेरे मन में आए थे 2 सवाल। तो पहला सवाल ये कि इतनी सारी चिड़ियां मिलकर भब्बो का खाना कैसे लाती होंगी? वो तो इतनी छोटी होती हैं, और भैंस इतनी बड़ी। कुछ तो अनोखा उपाय चाहिए होगा। मेरा दूसरा सवाल ये है कि जब चिड़िया अपने घोंसले से उड़ जाएंगी, तब भब्बो क्या करेगी? क्यों, है ना सोचने वाली बात? चलिए चलते हैं कार्यक्रम के दूसरे भाग में। याद है कहानी की आखिरी पंक्ति में लिखा था कि जब चिड़ियां उड़ जाएंगी तब भब्बो टस से मस न होगी। तो आज का हमारा शब्द है टस से मस न होना। इसका मतलब है बिल्कुल हिलना डुलना नहीं। जैसे भब्बो भैंस बस बैठी रहती थी, बिल्कुल भी नहीं उठती थी, इधर उधर भी नहीं जाती थी। तो इसका मतलब है कि भब्बो टस से मस नहीं होती थी। इससे मुझे याद आया, आजकल हम सब भी तो घरों में रह रहे हैं, बाहर नहीं जा रहे। तो कल हुआ यूं कि मैं कहानी की किताब लेकर बैठी थी, बहुत देर तक पढ़ती रही। मुझे मेरी मम्मी ने 3-4 बार काम के लिए बुलाया, लेकिन मैं टस से मस ना हुई, मतलब अपनी जगह से बिल्कुल हिली नहीं। तो बच्चों, क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि आप भी टस से मस ना हुए हो? फिलहाल अभी आपको टस से मस नहीं होना है, क्योंकि अब बारी है हमारे कार्यक्रम के अगले भाग की। तो बच्चों, खेल तो आप सबने बहुत से खेले होंगे, पर मैं आज आपको एक ऐसे खेल के बारे में बताऊंगी जो आपने कभी नहीं खेला होगा। खेल का नाम है पहचानो पहली आवाज। इस खेल में क्या है? इस खेल में मैं आपको एक एक करके कुछ शब्द बोलूंगी, और यदि उस शब्द की पहली आवाज प है तो आपको हाथ ऊपर करना है ऐसे, और यदि कुछ और है तो हाथ सामने करना है ऐसे। बिल्कुल सही। अच्छा, जैसे मैंने बोला पपीता, अब पपीता की पहली आवाज है प, तो मैंने हाथ ऊपर उठा लिया। बिल्कुल सही। अच्छा, अब अगला शब्द है कबूतर।
कबूतर की पहली आवाज तो प नहीं है। क्या है? कबूतर की पहली आवाज है क। और क्योंकि कबूतर की पहली आवाज प नहीं है तो मैंने हाथ सामने किया, ऐसे। समझ आया ना बच्चों? तो चलो सब अपनी अपनी जगह पर खड़े हो जाओ और एक दूसरे से थोड़ी दूरी बनाओ। बिल्कुल सही। हाँ, तो अब मैं आपको कुछ शब्द बोलूंगी और यदि उस शब्द की पहली आवाज प है ना तो हाथ को ऊपर करना, ऐसे। और यदि नहीं शुरू होता है तो हाथ सामने कर लेना, ऐसे। तो शुरू करें? अच्छा, तो शब्द है पंखा। अच्छा, पंखा शब्द की पहली आवाज है प, तो हाथ कहाँ? हाथ ऊपर। बहुत बढ़िया। तो दूसरा शब्द है पापड़। तो पापड़ शब्द की पहली आवाज भी है प, इसके लिए हाथ कहाँ? ऊपर। बहुत अच्छे, क्या बात है। अच्छा, अगला शब्द जो है, जो तीसरा शब्द है, वो है मोर। शब्द क्या है? मोर। इसलिए हाथ कहाँ? हाथ सामने। बहुत अच्छे। तो था ना ये बच्चों बढ़िया खेल। चलिए अब बढ़ते हैं कार्यक्रम के चौथे भाग में। अब हम खेलेंगे एक और मजेदार खेल। तैयार हैं सब? चलिए खेलते हैं। आपको यहाँ कुछ अक्षर दिखाई देंगे और वो ये रहे क, म, र, न। और अब इनमें जोड़ते हैं मात्राएं, जैसे कि मात्रा आ और मात्रा ई। अब जल्दी से इन अक्षरों को दी गई मात्राओं के साथ जोड़ो और बताओ कि कितने ऐसे अक्षर मात्रा के जोड़े बना सकते हैं। जैसे म में आ की मात्रा लगाकर क्या बना? माँ। आओ अब देखें मात्रा आ से मिलकर इन अक्षरों का क्या बना? का, मा, रा और ना। और आओ अब देखें कि मात्रा ई के साथ मिलकर इन अक्षरों का क्या बना? की, मी, री और नी। बहुत बढ़िया। चलो खेल को थोड़ा और मजेदार बनाएं और मात्रा के साथ इन अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाने की कोशिश करते हैं। उससे पहले देखते हैं हमारे पास कौन कौन से अक्षर हैं। तो हमारे पास है क, म, र और न। और मात्रा आ के साथ का, मा, रा और ना। बिल्कुल सही। और मात्रा ई के साथ भी तो देखना है। की, मी, री और नी। अच्छा, तो मैंने एक शब्द बनाया मी और रा से। क्या बना? मीरा। एक और बनाए क, म, रा। अच्छा, अब आप बताओ क्या बना? क्या बना? कमरा। बिल्कुल सही। अच्छा, अब अगले देखते हैं का और माँ। इनसे क्या बना? काम। तो चलो बच्चों, अब तुम्हारी बारी है। जल्दी से शब्द बनाओ और अगर तुम्हारे पास कॉपी पेंसिल है तो उन्हें लिख भी सकते हो। और अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले भाग की ओर। हमने आज कहानी सुनी थी भब्बो भैंस की, तो उसी से जुड़ी एक मजेदार बात आपको बताती हूँ। एक बार भब्बो भैंस को आम खाने का मन हुआ और वो आम खरीदने बाजार गई। वहीं दुकानदार ने उससे हरे, पीले और लाल रंग के आम दिखाकर कहा कि वो कौन सा आम खाना चाहती है। क्या आप बता सकते हैं कि भब्बो भैंस किस रंग का आम खाना पसंद करेगी? चलो मैं बताती हूँ। तो जब दुकानदार ने भब्बो भैंस को उसकी पसंद के रंग का आम चुनने को कहा तो वो हैरानी में पड़ गई। पता है क्यों? क्योंकि बाकी भैंसों की तरह हमारी भब्बो भैंस को भी ये सब आम ग्रे और ब्लैक शेड में ही दिखाई देंगे। उसे पीले, लाल और हरे रंग के आमों में इस तरह आसानी से फर्क ही नहीं पता चलेगा। है ना ये दिलचस्प बात? पर हमारी भब्बो भैंस भी बड़ी होशियार है।
उसने अपनी नाक से सूंघा और सबसे बढ़िया खुशबू वाला आम चुन लिया और आम लेकर वो चल दी अपने घर। बच्चों से तो बहुत बातें हो गई। अब हम बढ़ते हैं कार्यक्रम के अगले भाग पर, जो है बच्चों के शिक्षकों और अभिभावकों के लिए। कहानी को किस तरह से पढ़ें ताकि वो बच्चों को गहराई से समझ आए, फिर चाहे वो बच्चा घर पर हो या फिर स्कूल में। आइए इसी पर चर्चा करते हैं हमारी विषय विशेषज्ञ डॉक्टर निधि विनायक से, जो रूम टू रीड इंडिया ट्रस्ट संस्था में सीनियर प्रोग्राम मैनेजर के रूप में कार्यरत है। आइए उनसे बात करते हैं। नमस्कार डॉक्टर निधि। नमस्कार डॉक्टर निधि, बच्चों की कहानी पर गहराई से समझ बने, इसके लिए आवश्यक है कि उन्हें कहानी पढ़कर सुनाई जाए और बातचीत भी की जाए। कहानी पर बातचीत को कितने भागों में पूरा किया जा सकता है? किसी भी कहानी पर चर्चा को हम 3 भाग में बांट सकते हैं। सबसे पहले कहानी सुनाने से पहले, उसके बाद कहानी सुनाने के दौरान और बाद में कहानी सुनाने के बाद। अच्छा डॉक्टर निधि, हमने जाना कि कहानी पर बातचीत 3 प्रमुख भागों में पूरी की जा सकती है। इनमें एक भाग है कहानी पढ़कर सुनाने से पहले। इसमें बताएं कि बच्चों के साथ कहानी पढ़कर सुनाने से पहले क्या-क्या बातचीत की जा सकती है और कैसे। कहानी सुनाने से पहले बच्चों के साथ कहानी में सबसे ऊपर दिए चित्रों पर या कहानी के शीर्षक पर बात कर सकते हैं। उनसे अनुमान लगाने को कह सकते हैं कि उन्हें क्या लगता है इस कहानी में क्या होगा। इससे बच्चे सोचते हैं और कहानी के साथ जुड़ जाते हैं। आइए इस कहानी पर जरा चर्चा करके देखते हैं। तो बच्चों, आज मैं तुम्हें एक नई कहानी सुनाने वाली हूँ। कहानी का नाम है मेंढक का तारों भरा सपना। अच्छा, जरा इस चित्र को देखो तो सही। तुम्हें क्या लगता है इस कहानी में क्या होगा? यहाँ इस मेंढक ने इस तारे को आखिर क्यों पकड़ के रखा है? उसका ये सपना क्या हो सकता है? जरा बताओ तो कहानी किस बारे में होगी? जब बच्चों के साथ चर्चा हो जाए तो आप उनको कहानी लिखने वाले लेखक का नाम और चित्रकार का नाम जरूर बताएं। डॉक्टर निधि, हमने जाना कि कहानी पढ़कर सुनाने से पहले बच्चों के साथ क्या और कैसे बातचीत की जाए। अब बारी है कहानी सुनाने की। तो क्या आप बताना चाहेंगी कि बच्चों को कहानी कैसे सुनाई जाए? इसके अलावा कहानी सुनाने के दौरान और क्या-क्या किया जा सकता है? कहानी सुनाते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें कि कहानी को बहुत ही नाटकीय ढंग से सुनाने की जरूरत नहीं है। बस साधारण तौर पर आपके हाव भाव सामने आए उतना काफी है। तो चलिए कहानी पढ़ना शुरू करते हैं। मेंढक का तारों भरा सपना। तालाब से मेंढक तारों को देखता, वह उन्हें छूना चाहता था। एक रात सोचा आज तारों को छुआ जाए। वह बड़े पत्थर पर चढ़ा, हाथ बढ़ाया पर तारे हाथ ना आए। फिर टीले पर चढ़ा, हाथ बढ़ाया पर तारे हाथ ना आए। पास में नारियल का पेड़ देखा, वह बहुत ऊंचा था। सोचा अब काम बन जाएगा। अच्छा, जरा बताओ तो सही, तुम्हें क्या लगता है अब ये मेंढक क्या नारियल के पेड़ पर चढ़ेगा? अब वो तारों को कैसे छुएगा? तुम्हें लगता है कि वो तारे छू पाएगा? बस इसी तरह बीच बीच में 1-2 जगह रुककर बच्चों से अनुमान भी जरूर लगवाएं। कहानी पढ़कर सुनाने के बाद उस पर गहराई से बातचीत करने के लिए बच्चों से किस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं? कहानी सुना लेने के बाद अब वक्त है बच्चों से और ज्यादा गहराई से चर्चा करने का। लेकिन उससे पहले हमें यह तय करना होगा कि क्या बच्चों ने कहानी सुनी है या नहीं, क्या उनको कहानी पूरी तरह से समझ में आई है कि नहीं। अब उसके लिए हम बच्चों के साथ कहानी को दोहरा सकते हैं। तो सबसे पहले आप बच्चों से पूछ सकते हैं कि मेंढक तो तारों को पकड़ना चाहता था, उसके बाद उसने क्या किया? सही कहा, वो पत्थर पे चढ़ा लेकिन तारे को छू नहीं पाया। अच्छा, तुम बताओ तो फिर उसने क्या किया? हाँ, वो टीले पर चढ़ा लेकिन फिर भी तारे को छू नहीं पाया। तुम बताओ सीमा, उसके बाद क्या हुआ? बस इसी तरह एक एक करके वाक्य जोड़ते जाएं और बच्चों के साथ कहानी को दोहरा लें। जब आपको ये पूरी निश्चिंतता हो जाए कि बच्चों को कहानी समझ में आ गई, उन्होंने कहानी सतही तौर पर सुन ली है, उसके बाद समय है और अधिक गहराई से चर्चा करने का।
अब उसके लिए आप बहुत से प्रश्न पूछ सकते हैं। जैसे कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो कहानी को बच्चों के जीवन के साथ जोड़ें। मान लीजिए मैंने कहा, मेंढक का सपना था तारों को छूने का। तुम बताओ तो, तुम्हारा क्या सपना है? ऐसा क्या है जो तुम करना चाहते हो? इसके अलावा हम बच्चों से ऐसे प्रश्न पूछ सकते हैं जिससे वो पात्र के नजरिए को समझ सकें। जैसे कि यहाँ जब मेंढक पेड़ पर चढ़ गया था और बहुत ज्यादा डर रहा था, तो बच्चों से पूछ सकते हैं कि यहाँ जब मेंढक की सांस अटक गई तो सोच के बताओ तो उसके मन में क्या चल रहा होगा, वो इस समय क्या सोच रहा होगा। इसके अलावा बच्चों से प्रश्न पूछते समय हम उन्हें कहानी बढ़ाने को बोल सकते हैं, कुछ नया सोचने को कह सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने कहा, ये मेंढक जब नीचे उतरा तो अपने दोस्त से मिला। अब वो अपने दोस्त को बताना चाहता है कि उसके साथ क्या हुआ। तो मान लो तुम मेंढक हो, अब तुम ये कहानी अपने दोस्त को कैसे सुनाओगे? या आप कहानी बदलने को बोल सकते हैं, कहानी को बढ़ाने को बोल सकते हैं। किसी पात्र ने कुछ जो किया, आखिर वो क्यों किया, उस पर भी चर्चा कर सकते हैं। हमने कहानी पढ़कर सुनाने के विभिन्न भागों पर बातचीत की, जैसे कहानी सुनाने के पहले, दौरान और बाद में कौन कौन सी गतिविधियां की जानी चाहिए और कैसे। हम सभी जानते हैं कि कहानी पढ़ना, सुनना और उस पर बातचीत के अलावा लेखन भी एक महत्वपूर्ण दक्षता है। कहानी पढ़कर सुनाने के बाद उस पर किस प्रकार के लेखन कार्य कराए जा सकते हैं? कहानी पर चर्चा हो जाने के बाद अब समय है कुछ लेखन कार्य भी करवा देने का। उसके लिए आप बच्चों से कह सकते हैं कि कहानी अपने शब्दों में लिखें, या कहानी से जुड़े कोई नए चित्र बनाएं, कहानी को बढ़ाकर लिखें। या एक और अच्छा तरीका यह हो सकता है कि बच्चों के साथ कहानी का संक्षिप्त में एक बार चर्चा कर लें। जैसे कि कहानी को अपने ही शब्दों में 3 से 5 वाक्यों में बोलना है और लिखना है। एक ग्राफिक ऑर्गेनाइजर बनाकर भी यह गतिविधि की जा सकती है। लेकिन ध्यान रखें, ऐसी गतिविधि चूंकि बच्चों ने पहले नहीं की, तो अच्छा होगा अगर 1-2 बारी आप करके दिखाएं। अपने बोर्ड पर लिखकर, ग्राफिक ऑर्गेनाइजर बनाकर बच्चों के साथ चर्चा करके कहानी को 5 वाक्यों में लिख लें। जब 2-3 बार आप कर लें, फिर समय है बच्चों के साथ मिलके करने का। और जब आपको लगे कि बच्चों को समझ आ गया, फिर आप बच्चों को स्वतंत्र रूप से ये गतिविधि करने को कह सकते हैं। डॉक्टर निधि, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार। नमस्कार। तो ये थी हमारी विषय विशेषज्ञ डॉक्टर निधि विनायक। मुझे यकीन है कि हमारी ये चर्चा आपके लिए काफी उपयोगी रही होगी। चुन्नू मुन्नी की भाषा बोली में आज बस इतना ही। मुझे यकीन है कि आप सभी को हमारा ये कार्यक्रम खूब पसंद आया होगा। मैं फिर आऊंगी आपके लिए कहानी और बढ़िया बढ़िया खेल लेकर।